जय जगन्नाथ स्माइल पावर टूल्स आज आपको नहीं आसी गोटे बहुत ही ड्यूरेबल बहुत ही पावरफुल मशीन जोटा कि हूँ शार्प गोल्ड लेजेंड सीरीज SG 303 एंगल ग्राइंडर जोटा कि 4 इंच एंगल ग्राइंडर रसतु मेसीन को अनबॉक्सिंग करवा मेसीन रो फीचर कौन रोचे देखा और मेसीन सागर कौन एक्स्ट्रा एक्सेसरीज रोचे देखा मेसीन सागर आपको गोटे हैंडल मिलूँ गोटे सेफ्टी गार्ड मिलूँ गोटे हेवी क्वालिटी की रोचे ये आसीगला आपनकर मशीन ये आसीगला आपनकर मशीन रो यूजर मैनुअल बहुत ही वेट वाला मशीन रोचे मशीन बहुत पावरफुल मशीन हम जब आप स्टील कम कर कोरबिट मारे कि पॉलिश बहुत भल हम जदि आप स्टील पॉलिश कम कर गोटे भल जिन अच्छी गोटे डस्ट गार्ड दूसरी डस्ट गार्ड को खोलिक आप स्टील फोम सब सफा करेंगे जहाद्वारा कि आप फील्ड कॉइल बार बार खराब हमार इश्यू हेनी मेसीन डटेड बॉडी रोचे जहाद्वारा कि आपको धरिकी बहुत समय लंग टाइम कम करने भी बहुत सुविधा हम मेसीन 1200 वाटेज बहुत ही पावरफुल बहुत ही ड्यूरेबल मशीन मेसीन बॉडी शॉकप्रूफ बॉडी आसतु मेसीन की चलेकी देखा मेसीन आप गोटे 2 मीटर कपर वायर मिलूँ आसतु मेसीन की प्लग इन करवा ऑन करके देखा आप ये बैक स्विच रोचे आसतु मेसीन ऑन करवा देखा देखिपे बहुत ही स्मूथ साउंड रोचे कटिंग ग्राइंडिंग पॉलिशिंग सबुथि सुपर हम मेसीन आर्मेचर और फील्ड कॉइल दुटा जाक संपूर्ण कपर मेसीन 6 मंथ वारंटी आपको पैन इंडिया डिलीवरी अवेलेबल अच्छी जब मेसीन टी निजर करने चाहते कि विषय कौन अधिक तथ्य जानापी चाहते तेज तले स्क्रीन दिया नंबर में जोगाजोग करूँ।